अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आपके। पहले तो मैं सब अपने उन फ्रेंड्स का शुक्रिया करना चाहूँगी कि जो मेरी वीडियो को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। और मेरे माशाल्लाह से 27 डेज़ में 45 सब्सक्राइबर हो गए हैं और रोज़ के माशाल्लाह से 300 व्यूज़ भी आ रहे हैं। तो आप वीडियो को लाइक भी कर देंगे तो बहुत मेहरबानी होगी आपकी। तो मैं आज बना रही थी चिकन टिक्का सैंडविचेस, बट मैं बना रही हूँ वाइट सॉस के साथ। मुझे बिल्कुल वाइट सॉस के साथ ये चिकन सैंडविचेस बहुत पसंद है। तो ये चिकन को मैं मैरिनेट करके सुबह के टाइम मैंने 11 बजे रख दिया था। कनाडा से मेरे मेहमान आए हैं तो उनका रोज़ा नहीं था, तो उनके लिए दोपहर को लंच भी मुझे रेडी करना था। तो ये मैंने शाम को बस आ गई थी 4 बजे। आकर मैंने कुछ और भी काम करने थे, तो साथ मैंने कहा कि मैं एयर फ्राई में वो चिकन बना लेती हूँ। तो आज मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा डाउन थी कि मेरे हाथ बिल्कुल काम नहीं कर रहे थे। आज मुझे आर्थराइटिस का बहुत शदीद दर्द था, मेरे हाथों में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो रही थी, मुझसे कोई काम नहीं हो रहा था। लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत करके ये सब काम कर लिया। मेरी बहू आ गई माशाल्लाह से, उसने बहुत हेल्प की। तो बस मैं आज बहुत लेट हो गई क्योंकि आज बहुत डाउन थी, जबकि मैं कब की आई हुई थी, लेकिन फिर भी टाइम पे अफ्तारी नहीं बन सकी। बाकी चीज़ें तो बन गई थी, सैंडविचेस रह गए थे और मैं अभी ये कर ही रही थी तो रोज़ा अफ्तार हो गया था, कुछ बन गए थे, तो मैंने टेबल पे भिजवा दिया था। मैं कहा आप लोग अफ्तार करें, तो मैं आती हूँ। तो बस आज का दिन ऐसा ही रहा। आप बताएं कि आपका दिन कैसा था।